نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله بلغ رسالته وقدم ما نزل اصحاب الامه صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعلى اله واصحابه افضل الصلوات واتم التحيات وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد، دینی ادارے سے منسوب ہونے کی وجہ سے دین کے بہت سے موضوعات پر بات کرنے کا موقع رہتا ہے، لیکن چونکہ اس وقت ہم خروج میں ہیں، جماعت میں نکلے ہوئے ہیں، اس لیے خروج کی دعوت کی مناسبت سے اس موضوع پر بات کرنے کی کوشش کی جائے گی. دین میں اللہ پاک نے کامیابی رکھی ہے اور دین پوری زندگی کو حامی ہے. دین چند مخصوص اعمال کے ساتھ مقید نہیں ہے کہ بس اتنے ہی اعمال میں دین ہے، جیسے دوسرے مذاہب کے یہاں یہ تصور پایا جاتا ہے. اسلام میں یہ تصور نہیں ہے. اسلام میں عبدیت ہے، یعنی ہر انسان کو اللہ کا بندہ بننا ہے، اور بندگی جو ہے یہ جو بولے وہ کرنا، اور جب بولے اس وقت کرنا، اور جیسا بولے ویسا کرنا. اسی وجہ سے ہر ہر عمل کو شامل ہو جائے گی، ہمارے بزنس کو بھی، ہمارے کاروبار کو بھی شامل ہوگا، ہماری نوکریوں کو بھی شامل ہوگا، ہماری شادی بیاہ بچوں کے رشتے کو بھی شامل ہوگا، ہمارے اخلاقیات اور ہمارے معاملات کو بھی شامل ہوگا، ہمارا جو لیونگ اسٹائل ہے، طرز زندگی ہے، ہماری جو تہذیب ہے، ثقافت ہے، اس کو بھی شامل ہوگا، اور ہماری عبادتوں کو بھی شامل ہوگا، اور ہمارے افکار اور نظریات کو بھی شامل ہوگا. کسی جگہ کے بارے میں انسان کی زندگی کے لیے نہیں کہا جا سکتا کہ دین وہاں پہ نہیں ہے، اس میں آپ فری ہوں. دین کسی چیز میں فری نہیں کرتا، ہر چیز میں شامل ہوتا ہے. اس دین میں اللہ نے کامیابی رکھی ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ پاک کے لیے سرنڈر ہو جانے میں اللہ نے کامیابی رکھی. بندہ اپنے ذہن سے، اپنے مزاج سے، اپنے جذبات سے، اپنی خواہش سے اللہ کے لیے سرنڈر ہو جائے، اپنی مرضی رکھنے کے باوجود اپنی مرضی کو قربان کرنا سیکھ لے، اپنا اختیار رکھنے کے باوجود اپنے اختیار کو قربان کرنا سیکھ لے، اور مرضی اور اختیار کو قربان کرنا سیکھنے کے لیے اس دنیا میں رکھا گیا تاکہ مرضی اور اختیار کے ساتھ میں جنت میں رہنے کے قابل ہو جائے. کیونکہ اگر وہ مرضی سیکھ لی گئی ہے، مرضی اللہ کی مرضی میں فنا کرنے کی عادت ہو گئی، اور اختیار اللہ کے اختیار میں فنا کرنے کی عادت ہو گئی، پھر جب اس بندے کے پاس میں اختیار ہوگا، مرضی ہوگی، تو یہ جنت کو خراب نہیں کرے گا، اور یہ جنت اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرے گا، اور اس جنت میں پھر اس کو اس کی مرضی کے مطابق چیز دی جائے گی. فلکم سنا ماتشتہ ہی انتصب ہو، تمہارے لیے وہ سب چیزیں ہوں گی جو تمہارے جی چاہیں گے. فلکم سنا ماتشتہ ہوں، اور تمہارے لیے اس میں وہ سب چیزیں ہوں گی جس کو تم مانگو گے، جس کو تم چاہو گے، سب مل جائے گا. یعنی اپنی مرضی کے تابع جنت کر دی جائے گی، مگر جبکہ مرضی اس نے یہاں سیکھی اور اختیار استعمال کر لی، اور اپنے اختیار کے تابع جنت کر دی جائے گی جبکہ اختیار سیکھ لیا گیا ہوں. یہاں پر اسلام اصل میں نام ہے میرے دوستوں، اپنی مرضی اور اختیار کو ختم کر کے اللہ کی مرضی اور اختیار کو، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع ہو کر رہے گی، یہ آدمی اختیار کرنا سیکھ لے. یہ سیکھنا جو ہوتا ہے بہت لمبا وقت چاہتا ہے، آسان نہیں ہوتا یہ کام. ایک آدمی کو مرضی ملی ہے، وہ مرضی چھوڑے اتنا آسان کام تھوڑی. ایک آدمی کو اختیار ملا ہے، وہ اختیار چھوڑے اتنا آسان کام تھوڑی. لانگ لائف محنت چاہیے. بعض موٹی موٹی چیزوں میں آدمی پابند ہو جا سکتا ہے، لیکن سب چیزوں میں آدمی پوری طرح سرنڈر ہو جائے، اس کے لیے وقت چاہیے. اتنا وقت چاہیے جتنی ایک انسان کو زندگی ملتی ہے. سب سے جاتے آدمی میں انسانیت کا کمال آتا ہے، کیونکہ وہ چیز حاصل ہونے پر انسانیت مکمل ہوتی ہے. انسانیت اگر مکمل ہو جائے تو پھر اللہ کی محبوب شخصیت بن جاتی ہے، اللہ کا وہ محبوب ہو جاتا ہے، بندہ ہو یا غریب. تو اس میں اللہ نے انسان کی کامیابی رکھی ہے.
जबकि हमारी आंखों का मुशाहिदा इसके बिल्कुल बरखिलाफ है। जो जितना दीन से दूर है, इस्लाम से दूर है, वो उतना कामयाब नहीं है। हम तो फिर भी नमाज रोजा कर लेते हैं जितना अल्लाह तआला की तौफीक होती है, फिर हम मुसीबत में, परेशानी में, सारी दुनिया का मुसलमान सबसे ज्यादा परेशान है इस वक्त हालात में है, और जो जितना दीन से दूर है वो उतना मजे में, उसकी जिंदगी में उतना वो उसने लग्जरी वाली लाइफ वो गुजार रहा है। खाने की सहूलत है, पहनने की सहूलत है, फिरने की सहूलत है, मकानों की सहूलत है, इज्जत हासिल है, शोहरत हासिल है, शक्ल सूरत अच्छी है, रंग रोगन अच्छा है, खूबसूरतियाँ हासिल है। बजाय ये लगता है कि जिसके पास दीन नहीं है वो कामयाब है, जिसके पास दीन है वो तो बेचारा अपना काम है। अब ये तो सदा लगाई जाती है कि दीन में कामयाबी है, ये क्या मतलब है बात के, क्योंकि दीन में कामयाबी है तो कुरान की बात है, ये तो हदीस की बात है, बात तो गलत नहीं होगी। इसका मतलब ये है कि बात के समझने में कुछ गलती हो रही है। मेरे बुजुर्गों, मेरी बहनों, कामयाबी इंसान की जिंदगी से मुताल्लिक है, इंसान की इस दुनिया में जिंदगी से मुताल्लिक नहीं है। इस दुनिया में इंसान की जिंदगी का पोर्शन बहुत ही छोटा है, और ये तैयारी के लिए बनाया हुआ है। हमारी जिंदगी पहले भी थी और हमारी जिंदगी इस दुनिया के बाद भी होगी और हमेशा होगी। एक आदमी एग्जिस्ट हो गया तो खत्म नहीं होगा। आदमी हादिस तो है लेकिन फानी नहीं है। हादिस का मतलब नहीं था उसको पैदा किया गया, एक अल्लाह ही की जात ऐसी है जो थी पहले से, आदमी को तो पैदा किया गया, लेकिन उसके बाद ही आदमी कभी खत्म नहीं होगा, मुंतकिल होगा। नकल कबुल न कबकम अनकबक दूसरी मंजिल में जरूर मुंतकिल किए जाओगे। तो कबर अब दुनिया में है, फिर हशर में जाएंगे, फिर कबर में जाएंगे, फिर हशर में जाएंगे, फिर उसके बाद या जन्नत में या जहन्नम में जाएंगे, अब खत्म होना नहीं। तो जिंदगी हमारी बहुत बड़ी है, और कामयाबी उसको कहते हैं जो पूरी जिंदगी में मिले। दो ढाई घंटे के लिए अगर किसी आदमी को थोड़ी बहुत आराम थोड़ा आराम मिल जाए तो उसको कामयाब कोई भी नहीं देगा। तो धोखा यहाँ ये होता है कि दुनिया में जिंदगी को सब कुछ समझा जाता है, जबकि जिंदगी तो वो है जो अल्लाह ने बनाई है, और होता वो है जो अल्लाह का निज़ाम है। हमारी मर्जी नहीं चलने वाली है, किसी और की मर्जी नहीं चलने वाली है। पहले अल्लाह का ताल्लुक इसीलिए कराया जाता है कि वो जो चाहे कर सकते हैं, वो जब चाहे कर सकते हैं, वो जैसा चाहे कर सकते हैं, वो कादरे मुतलक हैं, उनको कोई आजिज नहीं कर सकता, उन पर कोई गालिब नहीं आ सकता, वो जिस चीज का इरादा फरमाए वो चीज ही होती है। तो जो निज़ाम उन्होंने बनाया है वही निज़ाम होगा, हमारे चाहने से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। तो अल्लाह पाक ने जो निज़ाम बनाया वो पूरी जिंदगी बनाई, और उसमें ये थोड़ा सा टाइम जो दिया गया है मेरी जिंदगी का पीरियड, ये इम्तिहान के लिए दिया गया है। और इम्तिहान की जगह की सूरत हाल ऐसी होती है कि जो जितना जो करना चाहता है उसको उसका मौका मिलता है। चोर को अगर आप करना चाहते हैं रंगे हाथों, तो फिर आप उसको चोरी करने देते हैं तभी तो वो रंगे हाथों पकड़ा जाएगा, वरना चोरी का साथ दे देंगे उसको तो चोर पकड़ा कैसे जाएगा। चेहरा आप जरूर लगा लेंगे, पकड़ने के असबाब तो कर देंगे उसको, लेकिन चोरी करने तो देंगे उसको। तो ऐसे इस दुनिया में इम्तिहान की जगह होने की वजह से कोई कुफ्र करे, शिर्क करे, दहनियत करे, जुल्म करे, इंसाफ करे, रहम करे, अखलाक से रहे, बद अखलाकी से रहे, तमीज से रहे, बदतमीजी से रहे, उसको उसका चार्ज दिया जाएगा। और इस दुनिया में रहने के लिए जो फैसिलिटीज है वो फराहम की जाएंगी उसको, चाहे वो कोई इम्तिहान अच्छा देने वाला हो, चाहे कोई इम्तिहान खराब देने वाला हो। जो एग्जामिनेशन हाल होता है वो ऐसे ही होता है कि वो सबके लिए होता है, उन बच्चों के लिए भी होता है जो कामयाब होने वाले हैं, उन बच्चों के लिए भी होता है जो नाकाम होने वाले हैं। एग्जाम हाल के अंदर आदमी जब होता है तो वो हाल में होना कामयाबी नहीं है, उसमें डिसाइड होता है कि कौन कामयाब हुआ, और उसमें होना नाकामी नहीं है, उसमें डिसाइड होगा कि कौन नाकाम हुआ। ये इम्तिहान की जगह है, और अल्लाह पाक के हिसाब से एक दिन का वन डे है, एक ही दिन का। कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया कि वही नयो नंदो मिन कालजिसन अति मिनत औदुन, एक दिन तुम्हारे परवरदिगार के पास तुम्हारी शुमार के हजार साल के बराबर है। तुम्हारी शुमार में जब हजार साल होते हैं तो रेगुलर दिन अल्लाह के पास एक एक दिन वहां होता है जब यहाँ हजार साल होते हैं, और इरेगुलर दिन जो है वो हशर का दिन है, वो पचास हजार साल का बनाया हुआ है। काना मिलवा हूँ हमसी नाल पसंद, वो पचास हजार साल का दिन है जो मैदान हशर का दिन है।
आम दिन वो हजार साल का, यहाँ से हजार साल का वहाँ एक दिन है। अगर मुझे आपको अल्लाह पाक ने 100 साल की जिंदगी दी तो उनके हिसाब से एक दिन का 10वां हिस्सा दिया, तो थोड़ा टाइम इसीलिए दिया गया है कि यहाँ मेहनत करना है, तैयारी करना है। अगर एक दिन के 10वें हिस्से में किसी आदमी को, यानी 2-2.5 घंटे तो हमारे यहाँ 24 घंटे का 10वां हिस्सा होता है, उसमें अगर आदमी को सहूलतें मिल जाए और बता भी रहे कि हमने इम्तिहान के लिए इसको बनाया है, तो उसमें काफिर भी सहूलत उठाता है, मोमिन भी सहूलत उठाता है, मानने वाला भी, नहीं मानने वाला भी, वो कामयाबी कैसे होगी? ये धोखा रहा है असल में कि अगर दुनिया में लाइफ मजे में गुजर गई तो वो कामयाबी है, यहाँ का सेटअप हो जाए तो वो कामयाबी है, जहाँ जितने भी जिंदा रहना है उसमें का फ्यूचर प्लान रहना वो सही हो जाए तो वो कामयाबी है। ये तो हमारा अल्लाह के पास कल जब शुरू होता है, जब आदमी इस दुनिया से जाता है, जब तक हम आए आज ही में, और जो पुराने पाक में अल्लाह से डरो और हर नफ्स को, हर जान को ये ध्यान रखना होगा कि उसने कल के लिए क्या किया है। तो कल अल्लाह के पास मरने के बाद है आदमी का, जो आज का आदमी है। हमारे यहाँ चूंकि 24 घंटे का सेटअप है तो हमारा कल हर 24 घंटे के बाद बदलता है। अल्लाह के पास 1000 साल का सेटअप है एक दिन का, तो उनका कल तो 1000 साल से होने वाला है। इसलिए अल्लाह ने कुरान पाक में जो मिसालें बयान फरमाई, जहाँ और बातों को खोलने के लिए बयान फरमाया, वहाँ इस बात को भी कि मुसलमान समझ जाए कि पिछली कौमों के दरमियान में भी ये धोखा रहा है और आइंदा भी होगा और हर वक्त तो रहेगा। ये क्या धोखा? अगर यहाँ आदमी को खाने में, पीने में, पहनने में आराम हासिल है और पैसा इतना हासिल है कि जब जरूरत पड़ जाए कोई भी चीज़ खरीदी जा सके, हासिल की जा सके, और थोड़ी सारे आदमियों में इज्जत हासिल है, और जो कुछ उसकी हाजतें हैं, बीवी बच्चों की शादियां वक्त पर हो जाए, उनकी तालीम सही हो जाए, जिसको जो कामयाबी समझता है आदमी, ये गलत कहीं से निकल जाए, ये इम्तिहान की जगह है। फिरौन को ये धोखा हुआ था, कारून को ये धोखा हुआ था, हामान को ये धोखा हुआ था, सरदार को ये धोखा हुआ था, कौम समूद को ये धोखा हुआ, कौम लूत को ये धोखा हुआ, कौम शोएब को ये धोखा हुआ, कौम नूह को ये धोखा हुआ, कौम आद और समूद को ये धोखा हुआ। ये धोखा पिछले पहले हुआ है, उनके जहन में भी ऐसी बात थी, उनके जहन में ये बात थी, फिरौन के जहन में ये था कि भाई कामयाबी क्या है, मैं बादशाह हूँ, बादशाह के लिए और बाकी क्या है जिसको उसको जाना है, आगे प्रोड्यूस करना है। इसीलिए जब मूसा अलैहिस्सलाम की दावत उसके सामने आई तो उसने अपनी पूरी काबिला को जोड़ के तकरीर की थी, उसको कुरान पाक में बयान फरमाया गया, उसमें उसने सबसे पहले ये क्वेश्चन उठाया था, अलैहिस्सलाम मुल्क मिस्र, मिस्र का बादशाह मैं हूँ क्या नहीं, मुल्क मिस्र मेरा है क्या नहीं। जवाब का मतलब यही था उसका कि जब मैं बादशाह हो गया तो इससे आगे कोई और नीचे कोई चीज है ही नहीं, और इससे ज्यादा और सक्सेसफुल है क्या लाइफ। और जहां तक यह कि गैर इख्तियारी हालात कैसे रहेंगे, तो गैर इख्तियारी हालात में सबसे ज्यादा एग्रीकल्चर का सिस्टम है, क्योंकि पानी सही है, गंदा सही उग रहा है, वक्त पर खाना पीना मिल रहा है, तो आसमानी आफतों से बचाव रहते ही रहता है। चारों सूरत को तो कोई देखता नहीं कि उसका क्या होने वाला है। तो उसने कहा वहां भी रहना तो जजरी मिलता थी, ये नहरों का पूरा सिस्टम है क्या नहीं है पूरा, जो मेरे महल के नीचे से तक क्यों रहती है, अपना तो जरूर तुम्हें नजर नहीं आता। अम आना खैर, मैं ज्यादा बेहतर हूँ, अम हाज लगी हुआ मही, या ये मूसा जो बिल्कुल बेहैसियत आदमी है, ये ज्यादा बेहतर है जो अपने आप को कह रहे अल्लाह का रसूल वला इका युबे। और गुर्बत का इफ्लास कहा यह है कि लौला उर के अभी आसमी रतुम इंदाब, सोने के कंगन भी इसके पास नहीं है। पहले बादशाह जो है सोना पहनते थे, और सोने के कंगन खासतौर पर पहना करते थे, शाम की निशानी थी मर्दों के लिए भी हो, तो इसके पास सोने के कंगन का नहीं है, इतना तो बेहतर दी जाती है। ये तो हो गया कामयाब, और मैं बादशाह हूँ मिस्र का, मैं हो गया नाकाम। ये देखो अकल काम आएगी, अफला तुम सुनो, नजर नहीं आ रहा है, ये पूछ रहा है। फिर हमको ये धोखा हुआ था, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जितना समझाना था समझाया गया, और जब उसकी समझ का यानी हुज्जत पूरी हो गई उस पर, तो फिर हमने उसको पकड़ा, और पकड़ने के बाद में खत्म नहीं कर दिया। बहुत लोगों को ये तसव्वुर होता है कि मौत आई और फिनिश, मौत पे फिनिशिंग नहीं, मौत पे तो आदमी को पकड़ लिया जाता है। जब से अल्लाह ने फरमाया कि पहले तो हमने जलील करके पकड़ा उसको, कि पानी में डुबो दिया उसको, उसके कौम को, दूसरी ये कि अब हम रोजाना सुबह और शाम उसको आग की सजा देते हैं 2 मरतबा, वहां के 2 दिन में नहीं, यहां के दिन के 2 मरतबा, रोजाना 2 मरतबा, अन्ना भी और अबू नाली हबूबल मौसी, 2500 साल हो गया उसको मर गया।
हर रोज दो मरतबा सजा है, और जब तक बरजख में रहेगा दो मरतबा सजा है, और जब कयामत में ये लोग लाए जाएंगे फिरौन और फिरौनी, उसके बारे में अल्लाह ने फरमाया जब कयामत कायम होगी तो हम कहेंगे कि दाखिल कर दो इन फिरौनियों को उससे ज्यादा सख्त आजाब में जिसमें ये अटक है, क्योंकि वो तो दो मरतबा तक आई, अभी तो कंटिन्यू रहेगा, उससे ज्यादा सख्त आजाब में। अब ये नहीं फरमाया उसके बाद में कि कितनी मुद्दत तक वो रहेगा, क्योंकि काफी की नीयत हमेशा कुफ्र की है इसलिए सजा भी हमेशा जहन्नम की है, मोमिन की नीयत हमेशा ईमान की है इसलिए जजा भी हमेशा जन्नत की है। नीयत के एतबार से मामला अलग, मोमिन की नीयत ये कि 1,00,000 साल में जीऊंगा तो ईमान के साथ रहूंगा, 1,00,000 साल जिंदगी रहेगी तो 1,00,000 साल नमाजें पढ़ूंगा, यही आदमी ईमान वाले की नीयत होती है। तो इसकी नीयत में और ताकत में जितनी चीज थी वो पूरी इसने लगा दी, लिहाजा उसको वहां जजा भी पूरी मिलने वाली है हमेशा की जन्नत, और काफी की नीयत और उसकी ताकत पूरी कुफ्र की थी लिहाजा उसको हमेशा की जन्नत है। अब ये बताइए कि फिरौन कामयाब हुआ या नाकाम हुआ, हालांकि दुनिया में सब कुछ उसको हासिल था, यही अंजाम क्या है नहीं कौम समूद का हुआ, कौम आद का हुआ, बड़े हेल्थी पर्सन थे, एक आदमी को अपनी जिंदगी में 4 मरतबा मकान बनाना पड़ता था, तभी जाके उन लोगों ने पहाड़ों को तराश के मकान बनाना शुरू किया कि भाई पहाड़ों को मकान बना लो ताकि बार बार बनाना ना पड़े, मट्टी के मकान जो बनाते थे बड़ी बड़ी दीवारें मोटी 400 साल में चलती थी, वो 4 मरतबा मकान बनाना पड़ता था, 1200 साल जिंदा रहते थे, 1200 साल 1500 साल, बहुत हेल्पफुल लोग थे और किसी चीज की कमी नहीं थी उनके पास, ये समझ रहे कि हम कामयाब हैं, हमें किसी चीज की जरूरत नहीं। अल्लाह ताला ने पकड़ लिया और बता दिया कि कहां कामयाबी रहे, कौम फिरौन को, कौम नूह को, कौम लूत को, कौम आद को, कौम समूद को और अशखास को जो गुजरे हैं फराजरा और कयासरा और कयासरा जितने भी ऐसे हैं वो सबको बड़े धोखे हुए, मुसलमान भी धोखे में आ गया, हालांकि हमारे पास वही का इलम है, अल्लाह का इलम है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाज़िल हुआ, उस इलम के जरिए से हमें हकीकत बता दी, अल्लाह ने अपनी खिलाफी कर बता दी, अपना निज़ाम बता दिया, अपना सेटअप बता दिया पूरा, और होगा वही जो अल्लाह ताला ने तय फरमाया है, क्योंकि हम तो अल्लाह पर ऐसे ईमान रखते हैं कि वो कादिर मुतलक है, होगा वही जो वो चाहेंगे। इसलिए कामयाबी जो है मेरे बुजुर्गों और मेरी बहनों को दीन पर चल कर मर जाने में है, दीन पर चल जाओ ताहिया जिंदगी पर दीन पर चल जाना, किसी के साथ कोई इज्जत दे या ना दे, कोई चाहे ना चाहे, अप्रिशिएट करे ना करे, लोगों में आदमी तनाव हो जाए, लोग उसको बोल करे, लोग उसको हेजिटेट करे, कुछ भी करे, उससे बेहतर रहती ईमान वाले की लाखों नफिल्लाई उनकी शान होती है, किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह उसको नहीं होती। तो दीन इस वजह से ये आवाज लगाई जाती है दावत में कि दीन में कामयाबी है ये यकीन बन जाना जरूरी है। हम बोलते मुखालफत नहीं करते बोलने पर, क्योंकि मेरे पास की बात है, कुरान पाक की बात है, तो इसलिए मुखालफत नहीं करते, लेकिन हमारा जहन इसको पूरी तरह एक्सेप्ट नहीं करता, हमारा दिल पूरा मानता नहीं इस बात हकीकत को, ले लेता नहीं कि हाँ ये बात सही है। और ये हमारी सबसे बड़ी बीमारी है कि अल्लाह की बात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात जैसे लेनी है वैसे लेनी आ जाए, जितना सीरियस लेना है उतना सीरियस लेना, जितना यकीन के साथ लेना है उतना यकीन के साथ लेना, जितना पक्का लेना है उतना पक्का लेना आ जाए, हमारा जहन उसके लिए प्रिपेयर नहीं है। तो इस बात की इसके लिए खास मेहनत चाहिए जिसमें मिजाज बनता है, जहन बनता है, फिर आदमी का जहन फोकस कर लेता है कि नहीं कामयाबी तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा में है और अल्लाह की बंदगी में है, क्योंकि अल्लाह की बंदगी हुजूर की इत्तबा के साथ जुड़ी हुई है। दूसरी बात मेरे दोस्तों भाई ये है कि ये जो दीन हमारी जिंदगी के अंदर आएगा तो दीन के लिए अल्लाह ने दीन की मेहनत को उसका सबब बनाया है, और ये दुनिया असबाब के साथ में जोड़ी गई है। अगर तुम ये चाहते हो, मैं ये चाहता हूँ, मेरे बच्चों के बारे में मैं ये चाहूँ, मैं अपने मस्तूरात के बारे में ये चाहूँ, मस्तूरात अपने बारे में ये चाहे कि उनकी जिंदगी में दीन आए, तो दीन की मेहनत से जुड़ना होगा, क्योंकि ये उसका सबब है। जैसे किसी को औलाद की ख्वाहिश है तो शादी करना होगा, तो शादी करना सबब है, कुदरत से इसका ताल्लुक नहीं, कुदरत भी अल्लाह ताला सबब से ही जोड़ते हैं और बगैर सबब के भी कुदरत जोड़ सकते हैं वो, लेकिन उनको चैलेंज नहीं कर सकते, उनको मर्जी है। आदम अलैहि सलाम को बगैर शादी के बना दिया, हव्वा अलैहि सलाम को बगैर शादी के बना दिया, हजरत मरियम रज़ी अल्लाह तआला को बगैर, ईसा अलैहि सलाम को बगैर शादी के बना दिया, मगर चैलेंज नहीं कर सकते उनको, सब तरीका सबब उसका बनाया शादी करने का, शादी करती है सारी दुनिया, पेट भरने का सबब खाना खाने को बनाया खाते हैं सारे, प्यार बुझने का सबब पानी पीने को बनाया पीते हैं सारे,
सफर का सब हजार ट्रांसपोर्टेशन रखा है, उसमें जाते हैं तो अपने ऑफिस को पहुंचते हैं, आते हैं जाते हैं। सर्दी गर्मी से बचने का सब अल्लाह ने कपड़े बनाए, सर्दी के जमाने में सर्दी के कपड़े पहनते हैं, गर्मी के जमाने में गर्मी के कपड़े पहनते हैं, बीमारियों से शिफा हासिल करने का सब दवा को बनाया, दवा इख्तियार करते हैं। सबक है ये दुनिया दारुल अस्बाब है, तो दीन के लिए भी अल्लाह ने सबक दीन की मेहनत को बनाया है। और दीन की मेहनत मेरे दोस्तों खास अंदाज में की जाए कि जिससे दीन जिंदगी में आए, दीनी मिजाज बने। दीन की मेहनतें बहुत हैं, दीन के तकाजे भी सारे दीन की मेहनत में ही आते हैं, लेकिन तकाजा आने पर दीन बना लेना, दीनी मिजाज नहीं बनाता जब वो तकाजे को पूरा कराता है। जैसे बहुत से लोगों को फिक्र हुई कि नमाज पढ़ने के लिए जगह होना चाहिए, मस्जिद बनाना है, मस्जिद बनाए, मस्जिद बनाने से मस्जिद बनेगी, नमाज पढ़ने की सहूलत हो जाएगी। एक आदमी को दीनी मिजाज बनाने में इसका ताल्लुक नहीं है। ये कहते हैं कि दीन की मेहनत ऐसे करना कि दीनी मिजाज बने, दीन पर चलने का जज्बा आए। और वो हजरत साहबा की पाकी सीरत को गौर करने से मालूम होता है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको किन चीजों में रखा था, किन चीजों में मजबूर फरमाया था साहबा को, तबीयत उनकी किस अंदाज में फरमाई थी। उसमें मेरे दोस्त ये बात आती है कि दीन की मेहनत का सबब वो सबब जिससे दीनी मिजाज बनेगा, दीन की दावत है, दीन के लिए सफर करना है, और उस दावत में और सबक करने में अल्लाह तबारक व तआला की अजमत बड़ाई को बोलना, आखिरत की फिक्र करना, जन्नत और जहन्नम के तज़किरे करना, कब्र और माबाद और कब्र के हालात को सुनना और सुनाना, उसकी बात उसके मुज़ाकरे होना, उससे मिजाज डेवलप होता है। हमें मिजाज चाहिए, एक ऐसा मिजाज जिस पर दीन पर चलने का दायरा आ जाए। इवन मुझे तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी करनी है, बस अब कुछ नहीं। ऐसा मिजाज चाहिए, उस वैसे मिजाज वाली मेहनत चाहिए। दीन के काम बहुत है, बहुत और सारे दिन के काम है वो, और वो दिन के तकाजे हैं, और दिन में करना जरूरी भी होता है, जब तकाजा आएगा तो करना जरूरी होता है। लेकिन एक दिन की मेहनत दिन के लिए होती है कि दिन का मिजाज बने, उसके लिए मेरे दोस्तों जो सफर अल्लाह ने बनाया है वो दावत को बनाया है, वो अल्लाह के रास्ते में सफर करने को बनाया है। कुरान पाक में अल्लाह ने एक जगह फरमाया कि जो लोग अल्लाह के रास्ते में निकले, जो लोग ईमान लाए, फिर उसके बाद भी अल्लाह के रास्ते में निकले और जान और माल दोनों से मेहनत करें और दूसरे लोग इनको ठिकाना दें, ये एक दूसरे को चाहने वाले हैं सही माना में, और यही लोग ईमान वाले हैं। उलाइका हुमुल मुमिनूना हक्का, ये लोग सच्चे ईमान वाले हैं। वल्लज़ीना आमनू वलम युहाजिरू मा लकुम मिन वलायतिहिम मिन शय्, जो लोग हिजरत को तैयार ना हो, सफर को तैयार ना हो, उनसे नहीं होगा दूसरा। एक हिजरत इस्लामी है शरई, वो फर्ज थी, फतह मक्का के बाद में वो मंसूख हो गई। उसके बाद में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बातें फरमाई, एक फरमाया कि अल्लाह के लिए हिजरत करने की नीयत रखना मुसलमानों पर जरूरी है, कि किसी ऐसी जगह पर मुसलमान फंस गया जहाँ दीन पर नहीं कर सकता, उसको वहां से हिजरत करना फर्ज हो जाएगा, उसको राइट नाउ फर्ज नहीं है, नंबर एक। नंबर दो ये फरमाया कि इधर तुमसे तुम फंस गए, जब तुमसे दीन के लिए सफर का मुतालबा किया जाए तो तुम सफर किया करना, वही दस्तुन फिर तुम फल करो, जब तुमसे सफर का मुतालबा किया जाए तो फिर तुम सफर करना, और शिफाफन व सिफाजन, अच्छे हालात में है जो भी करना, अच्छे हालात में नहीं है जो भी करना, कमजोर है तंदुरुस्त है दोनों हालतों में करना, गरीब है अमीर है दोनों हालतों में करना, जब सफर का मुतालबा किया जाए तो सफर करना, क्योंकि अगर इला तनखिरू जो अजीब तुम आजाब अलीम, अगर तुम सफर नहीं करोगे तो अल्लाह तुम्हें सख्त आजाब देगा, वह सब कॉमन भाई रकम, और तुम्हारे बदले में दूसरों को बदल देगा। और एक जगह पर फरमाया कि अगर तुम सफर नहीं करोगे तो कितने कबीर दुनिया में बर्पा हो जाएगा, सारी दुनिया फितने से भर जाएगी। इस वक्त मुसलमानों ने सफर करना अल्लाह के लिए छोड़ दिया, सारी दुनिया में हम फितने से भर, और वतन को छोड़ने का मतलब जो है ना इस्लाम के लिए भी होता है और मजबूरी में भी होता है। मुसलमान अल्लाह के लिए सफर करना छोड़ दिया, मजबूरी में कितना सफर करना देखो, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा रिफ्यूजी इस वक्त मुसलमान है, और हजारों में नहीं है, और लाखों में भी नहीं है, करोड़ों में, पूरी दुनिया के रिफ्यूजीज को आप जमा करोगे तो वो लाखों में नहीं रहेंगे, वो करोड़ों में चले जाएंगे, सफर तो पेश आते ही रहता है। तो दीन की वो मेहनत जिसके अंदर आदमी अल्लाह को बारे बता रहे की तरफ लोगों को बुलाए और लोगों के अंदर से गफलत को दूर करे, ये जरूरी है, तो उसका फायदा ये होता है कि जिस आदमी ने मेहनत कर रही है, जो कर रहा होता है, वो आदमी की गफलत दूर होती है, और दूसरे लोगों के अंदर भी अल्लाह तबारक व तआला उसकी मेहनत के असरात लाके जब वो सोचने लगते हैं उनकी भी गफलत दूर होती है। इस तरीके से दीन आता है। लेकिन हो ये रहा मेरे भाइयों, इस वक्त पूरी दुनिया में जो हाल है वो तो है करंट, उसके अलावा हर दिन 5 लाख मुसलमान जो है वो बालिग होता है,
हर रोज बच्चे और बच्चियां मर्द और औरत जो है ना मुसलमानों में पैदाइश का एवरेज रोजाना का 5 लाख है पूरी दुनिया में। जब एक पैदा हो गया तो कल फिर इंतजार नहीं होता, कल फिर दूसरे पैदा हो जाएंगे, परसों फिर तीसरे पैदा हो जाएंगे, 5 लाख। तो एक दिन जो बालू होने वाला फिर उनका वो 5 लाख है, दूसरे दिन फिर 5 लाख बालू हो जाते हैं, तीसरे दिन फिर 5 लाख बालू हो जाते हैं। और वेट नहीं किया जाता कि इनकी तबियत के लिए एजुकेशन के लिए वेट करने पड़ा, नहीं वो सिस्टम नहीं है, वो तब्दीली निजाम है। तो 5 लाख आदमी वो है जिन पर शरीयत लागू होती है, जिनके बालिग होते शरीयत और इस्लाम लागू हो जाता है, और मैंने जिनको मिजाज बना हुआ है, जहन बना हुआ है, तो कौन नमाज पढ़ेगा, कौन रोजा रखेगा, कौन जकात देगा, कौन हज करेगा, कौन हजरत हराम की तजवीज करेगा। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुस्लिमा की यह जिम्मेदारी रखी है कि जो नमाजी है उनके जिम्मे। अरे हम तो मस्जिद को आ रहे ना, हम नमाज पढ़ने वाले हैं, तुम लोग हमारे पास गेस्ट में कई बार थे, आमतौर पर बहुत मतलब जब गेस्ट में जमाने जाते तो भाई नमाज हम तो अभी नमाज पढ़ के आ रहे हैं, भाई तू फिर आ गए मेरे पास, भाई जो तू नमाज पढ़ के आ गया एक फर्ज जब अल्लाह का तुमने पूरा किया तो दूसरा नहीं करना है जो पूरा। एक आदमी नमाज पढ़े रोजा रखे आप उसको दीदार बोलोगे, एक आदमी नमाज पढ़े रोजा रखे जकात न दे आप उसको दीदार बोलोगे। एक फर्ज अदा कर दिया तो दूसरा भी अदा करना पड़ेगा, हम बन रहे हैं, हमें वो काम लगा और एक काम लगा वो भी करना पड़ेगा, और एक काम लगा वो भी करना पड़ेगा। तो नमाजियों की जिम्मेदारी ये है कि बेनमाजियों तक पहुंचो, और पूरी दुनिया में जितने मुसलमान हैं वहां तक कोशिश करो पहुंचने की। जितने बेतलब मुसलमान है खासतौर पर उन तक जाना है, और जितने बेदीन इंसान है उन तक जाना है। हम तो अपने लोगों तक आज तक अभी रीच नहीं कर रहे हैं, तो बेदीनों के ऊपर जिम्मेदारी हमारी हम कब पूरी करेंगे, और वो भी जिम्मेदारी है, ये नहीं है कि इसके बाद आएंगी जिम्मेदारी, वो भी है, लेकिन शुरू तो करो कहीं से, तो बिस्मिल्लाह करो। इन बिरादरान मुल्क को हमारे इस्लाम का पैगाम देना बहुत जरूरी है, फर्ज है हमारे जिम्मे, क्योंकि हमारे पास नजात की चाबी है, उनके पास नहीं है, उनकी नजात की अमानत हमारे पास है, इसी वजह से हमारी जिम्मेदारी। तो कहा को जो पढ़ने से फितने दज्जाल से आदमी महफूज रहता है बल्कि है ना, उसमें क्या है लियुन लिलन लदीना कालू तखदल्लाहु वलदा, कुरान पाक हमने इसलिए उतारा है ताकि जिन लोगों ने अल्लाह का बेटा बनाया है उनको डराओ। हम ये समझ रहे हैं कि हम अमेरिका से डॉलर बनाने को आए, डॉलर बनाने को भी आए, लेकिन असल दीन का काम करने के लिए आए। अल्लाह तआला का तकदीरी निजाम है कि हमें यहाँ भेज दिया, यहाँ जाओ इनको पहुंचाओ यमन। इसी वजह से मुसलमान को कभी मरो नहीं होना चाहिए, परेशान हेजिटेंट शर्माना भी नहीं चाहिए, उनसे बड़ी चीज हमारे पास है, हमें बहुत बड़ी चीज उन्होंने दी है और दे रहे हैं, इतनी सहूलतें हम उनसे उठा रहे हैं, डॉलर हम कमाते हैं, हमारी जिंदगी में आसाइशें आ गई, हमारे खानदानों की शादियां हो गई, उनके खर्चा निकल गए, ये प्रतिनिधि जमीन उन्हें फराहम कर दी, इनका एहसान है। मगर मैं आपको ये बताऊं कि इनसे हजारों गुना बड़ी कीमती चीज हमारे पास है जो उनके पास नहीं है, और वो हमारे मुंतजिर हैं, और वो इंतजार करें या ना करें हमारे जिम्मे हैं, वो वेट करें या ना करें हमारे जिम्मे हैं, क्योंकि हमें पता है कि नजात इसके बगैर होने वाली नहीं है। इन्ना लदीना कफरु मिन अहले किताब वल मुश्रिकीन फी नारी जहन्नम, जो अहले किताब है वो भी और जो मुश्रिकीन है वो भी जहन्नम में होंगे। सूरह लजबुन लजबुन लदीना कफरु मिन अहले किताब, सूरह बगीना उसका नाम है, साफ उनके पास ईमान जाना जरूरी है, और ये हमारी जिम्मेदारी है, हमारा हाथ देने के लिए बनाया जाता है, देने के लिए नहीं, जो चीज हम लेंगे उससे बड़ी चीज देंगे। मगर हम सीखे तो सही कि कुछ हमको क्या लेना है, अगर हम अपने इस्लाम को सीख लिए तो हम उनको बता सकते हैं कि भाई ये क्या चीज है जिसके तुम मोहताज हैं, हम भी मोहताज हैं, तुम भी मोहताज हैं। मगर ये तो जब होगा जब हम सारे समझे हुए हों, और उम्मत मुस्लिमाई सोई भी है, जो जगाने वाला था वही सो रहा है, तो कैसे काम चलेगा। इसलिए मेरे दोस्तों दीन की मेहनत को दीन की जिंदगियों में आने दीन जिंदगियों में आने का सबब अल्लाह पाक ने बनाया है, उसके लिए दीन की मेहनत करना है, और दीन की मेहनत उस नहज पर करना है कि दीनी मिजाज बने, और दीनी मिजाज बनता है ईमानियात पर मेहनत करने से, इबादात पर मेहनत करने से, इल्म पर मेहनत करने से, अखलाकियात पर मेहनत करने से, और अल्लाह के रास्ते में जान माल लगाने पर मेहनत करने से। बीच में अखलाक ऑटोमेटिकली इसलिए जुड़ता है कि उसके बगैर नवो मोतबर नहीं मोतबर। इन बुनियादों पर जब मेहनत की जाती है तो फिर आदमी का दीनी मिजाज बनता है, फिर आदमी के दिल के अंदर एक जज्बा आता है, सराउंडिंग आती है,
सरेंडरिंग जो है ना, ये असल है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मिजाज था, ये असल है जो सरकार द्वारा हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिजाज था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को मिल्लत इब्राहिम ही कहा जाता है। अभी हज का मौका आ रहा है, आप उलमाए किराम से खुतबा से सुनेंगे, ये मिल्लत इब्राहिम है। मिल्लत इब्राहिम क्यों है भाई? हम तो मिल्लत मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मिल्लत मोहम्मद को मिल्लत इब्राहिम क्यों कहा जाता है? उलमा ने फरमाया है कि ये लकब है मिल्लत मुस्लिमा का, और लकब सिफाती नाम होता है। एक होता है, एक होती है कुनियत, और एक होती है सिफत। सिफाती जो नाम होते हैं जिनको अल्लाह कहा जाता है, वो सिफत से वापरता है। मिल्लत इब्राहिम एक सिफत है इब्राहिमी। इब्राहिमी मिजाज जो था वो बताया जाता है हज के मौके से, कि कैसे कुर्बानी उन्होंने दी, कैसे अल्लाह के लिए वो सरेंडर थे, कैसे उन्होंने बीवी बच्चों को बाजिया गैर जिजरा में छोड़ दिया, कैसे बच्चों को दुआ करने के लिए तैयार हो गए, कैसे आग में डालने को गए तो आग में जाने के लिए तैयार हो गए, कैसे मुकदे को उन्होंने तोड़ फोड़ के तब तहस नहस कर डाला, कैसे उन्होंने दुश्मनी मोल ली बादशाह वक्त की और अपनी कौम की और अपनी बिरादरी की, किसी चीज की फिक्र उस बंदे खुदा को नहीं थी। इसलिए कि उन्होंने कहा था कि बच्चा कुंवरिया मकर सलाबा के वाला, मैंने अपना मुंह उस जात की तरफ कर लिया है जो आसमान और जमीनों का पाप है। और मुंह से मेरा दिल का रुख है, यहाँ पर फेस मुराद नहीं है, खाली दिल का रुख है, मैंने आसमान और जमीन के फातिर की तरफ कर लिया है। वहां मेरे मुश्किन, और इसमें मैं मुशरिक नहीं हूँ, मेरे दिल में इसके अलावा कोई रुख नहीं, किसी और जानी मेरा मुंह नहीं। इसी वजह से अल्लाह अकबर ने कहा ना कि इब्राहिमी नजर पैदा बड़ी मुश्किल से होती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाली नजर, इब्राहिमी नजर पैदा बड़ी मुश्किल से होती है। हवस छुप-छुप के सीने में बना लेती है तस्वीरें, हवा हवस और ख्वाहिशात जो है ये तस्वीर बना के सामने आ जाते हैं, हमारे दिल का रुख उधर हो जाता है। पैसों की तरफ हो गया, गाड़ियों की तरफ हो गया, औरतों की तरफ हो गया, बच्चों की तरफ हो गया, औलाद की तरफ हो गया, सामान की तरफ हो गया, इज्जत की तरफ हो गया, हवस छुप-छुप के सीने में बना लेती है तस्वीरें। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जहन में ऐसा कुछ नहीं था। दरअसल ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिजाज है, और ये सरकार सहाबे किराम का मिजाज, सहाबे किराम की तरबियत ऐसी हुई थी। हमारे दरमियान के दरमियान फर्क क्या है? वो 100% दीनों के लिए था, वो दीन के खिलाफ को जानते भी नहीं थे, सोचना सोच भी नहीं सकते थे कि दीन के खिलाफ भी हम चलेंगे, हम नहीं कर पाते क्योंकि हमारा रुख उधर नहीं है। तो दिल का रुख अल्लाह की तरफ करना होता है ईमानियात के मुजाकिरे के जरिए से, और इबादतों के जरिए से, और इल्म के जरिए से, अल्लाह के जिक्र के जरिए से, और अखलाक के जरिए से, और इखलास के जरिए से, और अल्लाह के लिए जान माल की कुर्बानी के जरिए से। बुला दे कला मेरे दोस्तों भाई, ये है कि जितने नमाजी हजरत तशरीफ फरमाए, एक हुक्म अल्लाह पाक का ये भी है कि तुम दीन की मेहनत भी करो। जैसे इस फर्द को हमने अदा किया, उस फर्द को भी अदा करना है। अब हम कैसा करें? मेरे को तो आता नहीं कुछ, मैं तकरीर नहीं कर सकता, मैं हिस्ट्री नहीं दे सकता, मैं बहस नहीं कर सकता किसी से, और मेरे को खुद ही आता कि मैं खुद ही गुनहगार हूँ। गुनहगार कौन नहीं है भाई? और ये तो गुनहगारों के लिए अपॉर्चुनिटी बनाई गई है। दीन की मेहनत करने के ऊपर जो वादे अल्लाह के हैं, सबसे पहले गुनाहों का माफ होना है, या फिर लगभग दोनों को से बात शुरू करने का मतलब यह है कि गुनहगारों के लिए तुझे लगती चांस है, हम गुनहगार हैं इसीलिए तो करना ही करना है। मतलब तो सरकार फरमा रहे थे जो मासूम है, और सहाबे किराम जो बड़े विलायत के मरतबे थे, वो विलायत के मरतबे पे थे, वो लोग करते थे। लेकिन अल्लाह पाक ने पूरी उम्मत के लिए भी ये काम लगाया, तो वादे में जिस चीज को जिक्र फरमाया उसमें गुनहगारों का इलाज है। हमसे गुनाह बहुत होते हैं, जहाँ हमको तो दिन की मेहनत करना है, ताकि अल्लाह पाक मगफरत फरमा दे। ये गुनाहों की माफी का जरिया है। इसके लिए मेरे दोस्तों इज्तिमाइयत का रंग दिया गया है कि एक आदमी के बच्ची जमाने में रही नहीं थी, आज भी अपने औलाद को बोलने सक रहा, बच्ची को नहीं बोल सक रहा। बच्चे को तो खबर है, बच्ची को नहीं, पहले बच्ची को नहीं बोल सकने का कोई कांसेप्ट नहीं था, आदमी बोलते थे। उसने बोलना है कि एक वक्त आएगा तुम्हारी लड़कियां जो है ना वो सक्सेस हो जाएंगे, और तुम्हारे लड़के जो है ना वो किसको फजूल में पड़ जाएंगे। लड़की सक्सेस होगी सारा, या लड़की नहीं मानेगी बात, लड़की भी होगी हम बात भी नहीं मानेंगे, लेकिन हाँ एक वक्त ऐसा आ जाएगा। कोई अपने औलाद को बोलने के माँ बाप नहीं, बीवी को नहीं बोलने के, चलो उठो नमाज को बोलो, जल्दी जाओ। ऐसे वक्त में जब आदमी इंफराजी तौर पर कुछ काम करने का काबिल ले रहा, तो अल्लाह ने इज्तिमाई निजाम जिंदा फरमा दिया, तो भाई तुम जमात बना के चलो। अगर हम अल्लाह के रास्ते में जमात में निकलते हैं मेरे दोस्तों, उसका फायदा ये होता है कि पूरी जमात की तरफ से जो तर्जमानी होती है सब उसमें शामिल है। बोलता है कि चाहे तो लेकिन जमात आई थी, जमात ने बात की, जमात ने काम किया, जमात ने वो काम कर दिया, जमात को पूरा क्रेडिट मिलता है, सवाब भी पूरी जमात में शरीक हो जाती है, काम भी पूरा उसका असर इस्तेमाली तौर पर होता है। और सबसे ज्यादा मुलाकातें उन बंदों से करना जो बेतलब है,
उनसे भी करना जो तरफ वाले हैं, जो नमाजी हैं, क्योंकि हर नमाजी को दाई बनाना है, उससे भी मुलाकात तो करनी पड़ेगी, मगर उसके सामने नमाज आने की बात नहीं करना, उसके सामने तो दावत की बात की जाएगी, दीन की मेहनत की बात की जाएगी। लेकिन जो बेतलब लोग हैं, जो मस्जिद को भी नहीं आते, किसी की स्पीच भी नहीं सुनते, किसी का लेक्चर भी नहीं सुनते, कोई लिटरेचर भी नहीं पढ़ते, कोई उनको दीन की तरफ ही नहीं रही, कोई प्रोग्राम जो है ऐसा नहीं देखते जिसका ताल्लुक दीन से हो। अपने ऐसे भी मुसलमान है, मैं आपसे अर्ज करता हूँ कि सफर करके देखिए, ऐसे ही ज्यादा है। हमें नहीं लगता ना, क्योंकि हमारे सरकार में ऐसी बात नहीं है। हम अगर टीवी भी देखेंगे तो देखेंगे भाई कोई खुद का रास्ता कहां सा आ रही है वो देख लो, कोई तफसीर आ रही है वो देख लो, कोई प्रोग्राम दीन का हो रहा है वो सुन लो। हम अगर ऐसी कोई चीज करते भी हैं तो थोड़ा सा दीन का रुख है, लेकिन बड़ी तादाद उम्मत मुस्लिमा की ऐसी है कि जो इस किस्म का कोई ध्यान नहीं रखती, और वो कभी मस्जिद को ही नहीं आते, जुमा को या ईद को, ईद की नमाज भी नहीं पढ़ते, जुमा की नमाज भी नहीं पढ़ते, वो कभी किसी की स्पीच सुनते ही नहीं। और ऐसी तादाद मुसलमानों की ज्यादा है उन लोगों से जिनमें कुछ न कुछ दीन की बयान है। ये कैसे पता चलता है? ये पता चलता है जब सफर करते हैं, जब दुनिया में आदमी चलता फिरता है, इसका दिखाया मुसलमान है। और यार जगह हमारी जमात देखी, 104 दिन हम रहे, और आप हैरत करेंगे कि मुसलमानों में हम ठहरते थे, लेकिन जब नमाज पढ़ी जाती थी तो 100-150 आदमी अतराफ खड़े होकर देख रहे होते थे कि हम ये लोग क्या कर रहे हैं, और वो अपने को मुसलमान भी बोलते थे, ये लोग क्या कर रहे हैं। 100-150 का आपका जमा हो जाता, कलमा कलमा याद नहीं, मुसलमान नमा नाम भी मुसलमान नहीं है, शादी भी घरों के अंदर है, उनके बच्चे इधर, उनके बच्चे उधर, उनके बच्चे उधर, उनके बच्चे इधर, किससे चीज का इंतजार नहीं है भाई। अजीब बात है, हम लोग पूछे कि भाई आखिर तुम मुसलमान किस बेस पर हो, किस वजह से अपने को मुस्लिम कहते हो, तो उन्होंने कहा था कि हम पोर्क नहीं खाते, हम सुअर नहीं खाते, इस वजह से हम मुसलमान हैं, बकरा सब करते हैं, और शराब बिल्कुल पानी की वजह से सबके घर में सबके पास। अब हिकमत उलमा ने यही बताइए कि ऐसी सूरत में ये नहीं बोलना कि अब इतना भी कैसे रखे होंगे, ऐसे वक्त में यही बोलना होता है कि ये बहुत अच्छी चीज है, इस पर तो आप जमी देते हैं, तुम पक्के मुसलमान हैं, उसको यही बोलना होता था कि तुम पक्के मुसलमान हैं, मजबूती से जमे जाना इस बात में। और हम इतनी हैरत करते थे कि अगर तुम यानी तुम इस मुल्क से इस मुल्क को आए, दूसरा मुल्क था, इस मुल्क को आए और कुछ गलत नहीं है दुनिया के, हम तो कभी एक शहर से दूसरे शहर को बिना वजह नहीं गए बोले, आज बोले हमारी गरज है, मगर दिनी भाइयों से मिलने की गरज है, ऐसा भी होता क्या? उनका बड़ा मुताजिबाना अंदाज में सवाल होता था, और आप बोलेंगे कि हम 104 दिन क्या मसरूफियत रखे, हम कोई मुबालगा नहीं कर रहा हूँ मैं इसमें, सिर्फ एक ही मसरूफियत थी कलमा याद दिलाना और नमाज या नमाज सिखाना थोड़ी सी, और उनके नाम रखना इस्लाम में कि तुम इसहाक है, तुम मूसा है, तुम ईसा है, तुम याकूब है, तुम यूसुफ है। वो बोलते थे कि हमारे बचपन में हमारे कुछ ऐसे ही नाम थे मगर अब हमें याद नहीं रहे। और ये उस मुल्क की बात है जहाँ करोड़ हाँ करोड़ मुसलमान है, करोड़ों मिलियनों में, और ये एक जगह की बात नहीं, एक मुल्क में ऐसा हो रहा ऐसी बात नहीं है, पूरी दुनिया में मुसलमान है, नस्लों से नस्लें चले आ रही हैं, उनकी कौमों की कौमें, दीन की मेहनत खत्म हो गई है मेरे दोस्तों, दीन की बात को उन तक पहुंचाने वाला नहीं है। इसलिए अल्लाह ने हमें मौका दिया है कि हम सफर करें, इसलिए हर मुसलमान को ये जज्बा, ये फर्ज है हमारे जिम्मे, एक सवाब का काम है करना चाहिए, वैसे नहीं है, ये भी सवाब का भी काम है करना भी चाहिए, मगर ये मफरूज है, फर्ज है, जैसे नमाज के लिए हम आए, हमारी जिम्मेदारी में है कि हमें तरतीब बनानी होगी, अपना वक्त लगाने का माइंड बनाओ कि अल्लाह के रास्ते में हमें दूर और देर के लिए जाना है, कोशिश ये करना है कि एक एक बंदे तक मैं पहुंच जाऊं, जहां तक इंसान रहते हैं वहां तक, जहां तक मुसलमान है वहां तक जाके उसके कान में अल्लाह की बड़ाई डाल दूं, और उसके कान में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा सीरत पेश कर दूं, कम अज कम ये मेरे जज्बे के अंदर आ जाए, तमन्ना होती, और इसके लिए वक्त लगाना पड़े लगाऊंगा, तंदुरुस्ती में हो कि बीमारी में हो, अधेड़ उम्र में हो कि जवानी में हो, इसके लिए पैसा खर्च करना पड़े पैसा खर्च करूंगा, तकलीफ बर्दाश्त करना पड़े तकलीफ बर्दाश्त करूंगा, आराम से हो जाए आराम से करूंगा, कोशिश तो करूंगा कि आराम से ही हो जाए, लेकिन अगर तकलीफ आए तो मैं झेलूंगा, लेकिन मुझे ये काम करना है। जब मुसलमान इस आदमी को लेकर दीन की मेहनत करता है तो फिर अल्लाह पाक हिदायत आम्मा के फैसले फरमाते हैं, और अल्लाह इतने खुश होते हैं इस बंदे से कि वाकई ये बंदा मेरी बंदगी कर रहा है, नमाज भी खुद भी पढ़ रहा है, और मेरी मखलूक को मेरे बंदों को जहन्नम से बचाने के लिए जन्नत बनाने की फिक्र में लगा हुआ है, तो उनको भी नमाजी बनाना चाहता है, उनको भी दीनदार बनाना चाहता है। और सबसे बड़ा रहम ये है, जहन्नम से जो बच गया वो कामयाब हुआ, वो उस पर रहम हुआ, असलन जो दुनिया में खा लिया पी लिया उस पर रहम नहीं हुआ, सिर्फ
اصلی رحم وہ ہے کہ جہنم سے بچ جائے. اور یہ قرآن پاک میں ہے, فمن زحزحا عن النار ادخل الجنہ فقد فاز ومن حیاۃ الدنیا الا متاع الغرور. جو جہنم سے بچا دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہوا, اور دنیاوی زندگی تو دھوکے کا سامان ہے. اس میں آدمی انوال ہو کے رہ جاتا ہے, ٹائم نکل جاتا ہے, بعد میں موقع بھی نہیں ہے تیاری کرنے کا. کچھ جہاں تھوڑی آخرت میں ملنے والا ہے کہ جیسے دنیا میں کما کر دنیا کی زندگی گزارے, وہاں پر بھی کماؤ اور آخرت کی زندگی گزارے. یہاں کمانا ہے تو وہاں بھگتنا ہے صرف. تو اس لیے اللہ پاک کے پاس رحم حقیقی یہ ہے کہ انسانیت کو جہنم سے بچانے کی محنت کی جائے, اور وہ ہے دین پر لانے کے ذریعے سے ہوگی. اس لیے سب سے رحم کرنے سے اللہ پاک ہم پر رحم کرے گا. الرحمون یرحمہم الرحمن, رحمان رحم کرنے والوں پر ہی رحم کرے گا. ارحم من فی الارض یرحمکم من فی السماء, زمین والوں پر تم رحم کرو, آسمان والا تم پر رحم کرے گا. اس لیے اللہ پاک نے اس مبارک کام کے فضائل بیان فرمائے بہت سارے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی فضیلت بیان فرمائی کہ صحابہ کوئی ٹھہرنا نہیں چاہتا تھا. آپ نے حیات الصحابہ میں سنا ہوگا اس بات کو کہ صحابہ کو پکڑ پکڑ کے روکنا پڑتا تھا, اور یہ قرآن پاک میں تفسیر آپ دیکھیں گے, آپ کو پتا چلے گا کہ صحابہ کوئی ٹھہرنا نہیں چاہتا تھا. حضور نے ایسا بھڑکایا, ایسے فضائل بتائے, ان کو اتنا شوق ہو گیا تھا پوری دنیا میں چل دی تو دین کی دعوت دینے کا کہ کوئی ٹھہرنے کو تیار نہیں تھا. ان کو روکا جاتا تھا کہ سارے جائیں گے تو زندگی کا نظم و ضبط اور ڈسپلن خراب ہو جائے گا. ایک ترکیب سے کرو کام, تھوڑے جاؤ. صحابہ کرام کا دور ایسا تھا, وہ ٹھہرنا پسند نہیں کرتے تھے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی موقعوں پر ثابت کیا کہ ٹھہرنے والا فائدے میں نہیں رہا. وہ تو ہمارے مشورے سے, اللہ کے حکم سے کوئی ٹھہر گیا تو وہ تو فائدے میں, پھر اپنی مرضی سے ٹھہر گیا تو فائدے میں نہیں رہا. بدر میں شریک ہونے والا بھی اگر ٹھہر گیا اس کے سامنے بھی معافی ہو گیا, 50 دن تک بات چیت بند کر دی. صاحب ہمارے سامنے واقعات ایسے موجود ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ کے جانے کے لیے کوئی ٹھہر گیا, اس پر بھی کوئی اپریشیٹ نہیں کیا گیا, یہ اچھا کام نہیں کیا تم. حالانکہ سرکار کے پیچھے نماز پڑھنے کی جانا ہے, بولے نہیں تم کو پہلے چلے جانا تھا, وہ لوگ جو پہلے گئے وہ تم سے 500 سال پہلے جنت میں پہنچ جائیں گے. حضور نے فرمایا اب یہ بیچارہ نماز کی نہیں ٹھہرا ہوا, بولے سب سے زیادہ بڑے محبوب سرکار کے پیچھے ان کے والی نماز اس کو بھی پسند نہیں فرمایا. تو بات یہ ہے کہ یہ کام ہی ایسا ہے کہ اس میں ایک ایک منٹ کی تاخیر سے بہت کچھ نقصان ہو سکتا ہے, ہزاروں لاکھوں آدمی مر رہا ہے. اس لیے جتنا جلدی ریچ ہو جائے حالات بندے تک اتنا اچھا ہے. اس لیے اس میں تاخیر گوارا نہیں کی ہے, اور جتنی دور تک ہو جائے جتنی دیر تک ہو جائے اتنا زیادہ اس کو پسند کیا جاتا رہا. اس لیے دوستوں جو کچھ ہماری زندگی باقی رہ گئی ہے اس میں ہم اس دنیوی زندگی میں رہتے ہوئے اپنے کاروبار کے ساتھ اپنی مصروفیت کے ساتھ یہ ذہن تو بنانا ہی ہے باہر مسلمان ہونے کے کہ یا اللہ دین کا کام بھی میں کروں گا ان شاء اللہ. کریں گے میرے دوستوں ان شاء اللہ. ہمارے بڑے فرما رہے ہیں کہ 4 مہینے کے لیے ارادہ کرو, پھر 40 دن کے لیے کرو, پھر 3 دن کے لیے کرو. مگر 4 مہینے بھی بڑا مت سمجھو. کتنے لوگ ہیں جو 3 دن بھی نہیں نکل سکتے تھے, 4 مہینے جا کے آگے اس کے بعد ان سے پوچھا کیا ہو, تو کچھ بھی نہیں ہوا, میں آرام سے ہوں. اب ہر بار جاتے رہتے ہیں. جس آدمی کو ملنا مشکل تھا فون پہ ہی بات کرتا تھا, پھر بولو بھائی بولو کیا بولنا ہے, بولو میں بزی ہوں, میں نہیں ٹائم نہیں نکال سکتا, میں معافی چاہتا ہوں. وہ آدمی 4 مہینے جا کے آ رہا, ڈسٹرب بھی نہیں ہو رہا. معلوم یہ ہوا کہ شیطان نے ایسا الجھایا ہوا ہے کہ ہم اپنے طور پر یہ طے کر لیے, ڈسائڈ کر لیے کہ ہم نہیں کر سکتے. یہ ہمارا عذر نہیں ہوتا حقیقی, حقیقی عذر ہزاروں لاکھوں میں کسی کا ہوتا ہے. جیسے حضرت ویسے کرنی کو عذر تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آنے کا, وہ آنا چاہتے تھے, حضور نے فرمایا نہیں نہیں مت آئیے, کیونکہ آپ کی امی اکیلی ہے اور کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں ہے. آپ آؤ گے تو وہ بےچاری بھوکی مر جائے گی, پیاسی مر جائے گی, کوئی دیکھ بھال خدمت کرنے والا نہیں رہے گا. اس لیے تم صحابی بننے کی ضرورت نہیں ہے, تم تابعی ہی رہو, لیکن بڑے تابعی رہو گے, فضیلت والے رہو گے, تم وہی رہو. ایسا حضور کے جس میں واقعی کوئی متبادل نہیں ہے گھر میں رکھنے کا, کوئی ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو سکتا, کوئی مزدورات اکیلی نبھا نہیں سکتی, سوار نہیں سکتی اپنے آپ کو. ایسی شکل کسی کے ساتھ ہو تو کون بولے گا اس کو جانے میں؟ سارے یہ مشورہ کریں گے نہیں صاحب آپ کے حالات نہیں ہیں, آپ نہ جائیں. لیکن میں اور آپ جن حالات میں اپنے کو مجبور سمجھ رہے ہیں اس کی تحقیق یہ ہے کہ یہ مجبوری شیطان کی طرف سے لگائی ہوئی ہے. اس کا ثبوت کیا ہے؟ اس کا ثبوت یہ ہے کہ جتنے لوگ جماعت میں جا رہے ہیں ان کو بھی ایسی مجبوری لگتی تھی, جب وہ گئے تو پتا چلا کہ یہ حقیقی نہیں تھی بلکہ صرف فرضی تھی. اور یہ قرآن پاک میں ہے کہ ایسا شیطان کی طرف سے ہوگا, اس لیے ہم یہ اندازہ گمان غالب کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ میں بھی یہی ہو رہا. الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء
والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا. اللہ مغفرت کا فضل کا وعدہ کرتا ہے اور شیطان محتاجی سے تم کو ڈراتا ہے کہ یہ کرو گے تو یہ کام ہو جائے گا, یہ کرو گے تو یہ نقصان ہو جائے گا, یہ کرو گے تو یہ رہتا ہو جائے گا. یہ شیطانی ہے ہم سب پر. اگر ہم پروگرام بنانا چاہیں میرے دوستوں آرام سے بنا سکتے ہیں. اور ہماری بہنوں سے درخواست ہے کہ اپنے گھر کے مردوں کو اللہ کے دین کی محنت کے لیے دور و دیر کے لیے بھیجیں, ان کا ذہن بنائیں. اگر آپ نے تہیا کر لیا, ذہن بنا لیا, کسی گھر والے میں عام طور پر ہمت نہیں ہوتی کہ وہ ان کی اتنا ناراض کر دیں, اس کے ذہن میں ہو تو یہ جائے جماعت میں تو وہ ضرور جائے گا, کیونکہ وہ اس کے لیے آسانی پیدا کریں گے. حضور نے فرمایا بہترین عورت وہ ہے جو اپنے مرد کے لیے دین کے کام میں مددگار بنے. ہمارے پاس بہترین عورت کا مطلب ہے بہت زیادہ خوبصورت ہونا. ہمارے پاس بہترین عورت کا مطلب ہے کہ بہت بڑے گھر کی رہنا, کہ اس کا باپ ساس ستھرے بڑے مالدار رہنا, اپنے بہت ملنا, پوچھ ہونا, بہت سے بہترین ہونے کا الگ الگ کام کرتا ہے. تصورات ہیں پرانے پاک میں بہترین کے لیے دو ہی الفاظ آئے ہیں, ایک پرانے پاک میں اور ایک حدیث میں. حدیث میں یہ ہے کہ بہترین عورت وہ ہے جو اپنے مرد کے لیے دین کے کام میں مددگار بنے, اور پرانے پاک میں یہ ہے کہ فصالحات و قانتات, بہترین عورت وہ ہے جو بات ماننے والی ہے. قانتات مطیعات کو کہتے ہیں, فصالحات و قانتات. تو یہ بہترین تو اللہ کے پاس بہترین ہے, وہ بہترین ہے دلہن وہی جو پیا بن بھائی, اللہ کو جو بندہ بن کی پسند ہے وہ اثر ہے. تو اس لیے ہماری مزدورات سے, ہماری بہنوں سے درخواست ہے کہ وہ جو دین کی محنت مقامی طور پر ان کے لیے ہوتی ہے وہ کریں, اور جو فروض ان کے لیے بھی ہوتا ہے 3 دن کا 10 دن کا اس میں بھی وہ جایا کریں. اور بڑی چیز ان کے جو ذمہ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے گھر کے مردوں کو, چاہے باپ ہو, چاہے شوہر ہو, چاہے اپنے بالغ اولاد ہو, بھائی ہو, ان کا ذہن بنا کے ان کو اللہ کے راستے میں بھیجو. دیکھو اس وقت کتنے سیلاب کی طرح آ رہے ہیں, اس وقت ہمارا دین کا بچنا, دین پر جمنا مشکل ہو گیا تو ہماری آنے والی نسلوں کا کیا ہوگا. تو اس وقت کتنا ایسا سیلاب الٹا ہوا ہے ارتداد کا, بے دینی کا, بدتمیزی کا, بے حیائی کا, نیک سے نیک آدمی مبتلا ہوئے بغیر نہیں رہ سک رہا ہے ایسے حالات میں. ایسے وقت میں تو کچھ نہ کچھ ہم کرتے رہیں گے, اللہ پاک کی طرف سے حفاظت ہوگی. اور دجالی فتنا بھی آیا بھی نہیں تو یہ حالت ہے. اگر دجالی آ گیا تو بتا دیں کیوں سر کے ساتھ کیا لانے والا ہے اپنے کو اور اپنی نسلوں کو, پوری امت مسلمہ کو فتنوں سے بچانے کے واسطے اللہ نے دین کی محنت کے انتظام رکھا ہے. اس کے لیے ہمارے بڑے فرماتے ہیں 4-4 مہینے کے ارادے کر لو, پھر اس کے بعد کوشش کرو, تدبیر کرو, دعا کرو, صدقہ کرو, اللہ پاک راستے نکالنے والا ہے. سب بناتے ہیں میرے دوستوں جائیں گے ان شاء اللہ کہ اللہ کے دین کے لیے سفر کریں گے, اللہ کے راستے میں جائیں گے. ارادے کرو, اللہ ہدایت کر دے. سب کچھ نام بھی بتا دیں.